Students, now come to page 1.3. We continue from previous video, page 1.3. Vitreous and resinous charges. So these are two terminology which were used earlier. Charles Duffy used the terms vitreous and resinous charges for the kind of charges. जो अभी current physics में इनको हम use नहीं करते हैं. We use positive charge and negative charge. Only for your knowledge, vitreous means glass. So charge developed on glass refer to vitreous charges, and amber, that is resin. Charge developed on plastic rod, amber rod, is no resinous charges. But later, these were not accepted because of misunderstanding between these two terms. Okay. So finally, come to this point, positive and negative charge. Benjamin Franklin, American scientist, gave name to charged particle. According to Benjamin Franklin, charge developed on a glass rod when rubbed with silk cloth called positive charge, and charge developed on plastic rod when rubbed with wool is called negative charge. यदि glass rod पे positive charge आया है तो definitely opposite charge उस object पे आएगा जिसके साथ उसे rub किया गया है. तो सिल्क क्लॉथ पर नेगेटिव चार्ज हो जाएगा. ऑन द अदर हैंड व्हेन प्लास्टिक रॉड रब विद बूल, यदि प्लास्टिक रॉड पर नेगेटिव चार्ज आया है तो डेफिनेटली बूल पर पॉजिटिव चार्ज आएगा. ओके, सो बेंजामिन फ्रैंकलिन गेव द नेम पॉजिटिव चार्ज एंड नेगेटिव चार्ज टू चार्ज बॉडीज. नाउ सी टेबल 1.1. देयर आर टू कॉलम्स. फर्स्ट कॉलम में देखिए जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं इन सभी पर पॉजिटिव चार्ज रहेगा, और कॉलम टू जितने भी ऑब्जेक्ट्स हैं इन सब पर नेगेटिव चार्ज आएगा. ग्लास रॉड रॉड विद सिल्क क्लॉथ फॉर एग्जांपल, तो ग्लास रॉड पॉजिटिव चार्ज, कैट फर पॉजिटिव चार्ज, बुलन क्लॉथ पॉजिटिव चार्ज, बुलन कोट पॉजिटिव चार्ज, एंड बुलन कारपेट आल्सो पॉजिटिव चार्ज. इन सभी पर पॉजिटिव चार्ज रहेगा. नाउ कॉलम टू सिल्क क्लॉथ नेगेटिव चार्ज, एबोनाइट नेगेटिव चार्ज, अम्बर नेगेटिव, प्लास्टिक नेगेटिव चार्ज और प्लास्टिक शीट वट एवर, एंड रबर शूज नेगेटिव चार्ज. अम्बर इज जस्ट लाइक प्लास्टिक इंसुलेटर. ओके, नाउ कम टू पॉइंट 1.5. इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी ऑफ फ्रैक्शनल इलेक्ट्रिसिटी. वट इज इलेक्ट्रिक थ्योरी और इलेक्ट्रॉनिक थ्योरी ऑफ फ्रैक्शनल इलेक्ट्रिसिटी. Come to this last point. Just read this block. Electric origin of fractional forces. Come to this point. On the basis of this activity, we come to conclusion. The only way by which an electron can be pulled away from an atom is to exert a strong electric force on it. As electrons are actually transferred from one body to another body during rubber, so frictional force must have an electric origin. Frictional force, जब एक body को दूसरी body से rub करते हैं तो charge develop होता है, and because of that, that is attraction, repulsion there. So frictional force, frictional means when you are rubbing one body to another, that is frictional forces must have an electric origin. Okay? Now come to next page 1.4. Page 1.4 and point 1.6, conductors and insulators. First of all, we take conductor. Conductors are those substances which allow electric current, electric charge to pass through them. Metals, human body, animal body, graphite, acids, alkaline, ये सभी conductors हैं. ये electric charge को अपनी body में होकर अपने ऐसे होके पास हो जाने देते हैं. सो नोन एज कंडक्टर. क्या विशेषता है कंडक्टर्स में? एक्चुअली एटम ऑफ दिस सब्सटेंसेस हैव फ्री इलेक्ट्रॉन्स. इनकी जो सबसे बाहर की ऑर्बिट है उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, लूजली बाउंड इलेक्ट्रॉन होते हैं. लूजली बाउंड मीन्स उन इलेक्ट्रॉन्स पर न्यूक्लियस का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कम लगता है, जिसकी वजह से अगर आप थोड़ा भी इलेक्ट्रिक फोर्स अप्लाई करते हैं तो ईजिली वो वहाँ से रिमूव हो जाते हैं. तो दोज इलेक्ट्रॉन्स नोन एज फ्री चार्ज. Now insulator are those substances which do not allow electric charge or electric current passing through them because they are not having free electrons.
उनकी बाहरी ऑर्बिट में जो इलेक्ट्रॉन है वो इतना टाइटली बाउंड है न्यूक्लियस से कि उसे इजीली आप रिमूव नहीं कर सकते. सो देर वुड नॉट बी एनी फ्री इलेक्ट्रॉन, फ्री चार्ज. इन एब्सेंस ऑफ फ्री चार्ज दे आर कॉल्ड इंसुलेटर. ओके, अगेन डिफरेंस ऑफ कंडक्टर एंड इंसुलेटर. कंडक्टर्स आर हैविंग फ्री चार्ज, अलाउ इलेक्ट्रिक करंट टू पास थ्रू देम. इंसुलेटर दे आर नॉट हैविंग फ्री इलेक्ट्रॉन्स, फ्री चार्ज, एंड दे डू नॉट अलाउ इलेक्ट्रिक चार्ज, इलेक्ट्रिक करंट पासिंग थ्रू देम. क्लियर? ओके, सो टिल दिस पॉइंट इंसुलेटर. जस्ट रिवाइज ऑल द टॉपिक्स. इफ यू फेस एनी प्रॉब्लम यू कैन कॉन्टेक्ट मी, यू कैन आस्क एनी क्वेश्चन, आई विल आंसर यू, आई विल रिप्लाई यू. थैंक यू.